नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार। आज बात करूंगा सीआरपीएफ की, जो कि सीआरपीएफ में एचसीएम की जो वैकेंसी आई थी उसकी टाइपिंग चल रही है और मैं भी टाइपिंग दे चुका हूं, जो कि मेरी 6 दिसंबर को टाइपिंग थी चंदौली में और मैं डिसक्वालीफाई हो चुका हूं टाइपिंग में। और सेकंड लिस्ट भी सीआरपीएफ ने जारी कर दी है टाइपिंग लिस्ट, टाइपिंग कैंडिडेटों की, जिसमें आपके फर्स्ट लिस्ट और सेकंड को मिलाकर 1,41,027 बच्चे पास किए हैं। तो देखिए, सेकंड लिस्ट सीआरपीएफ को इसलिए जारी करनी पड़ी क्योंकि जो भी 1300 कुछ वैकेंसी हैं वो सीट पूरी भर पा रही नहीं थी, क्योंकि बच्चा जो है 420 का बंदों को बुलाया जा रहा था, उसमें से सिर्फ लगभग, मैं गया था उस दिन, 96 कैंडिडेट आए थे। 96 कैंडिडेट आए थे, लगभग 25% या 30% से ऊपर नहीं जा रहा बच्चा। और उसमें से भी 3, 4 या 5, औसतन 5 कैंडिडेट आपके टाइपिंग को क्वालिफाई कर पा रहे हैं। तो देखिए, मैंने टाइपिंग दे चुका हूँ और मैं आपको बताऊँगा कि एंट्री से लेकर एग्जिट तक मेरे साथ क्या क्या हुआ था। तो देखिए, मैं वहाँ पर मुगलसराय स्टेशन पर पहुँचा सुबह 3 बजे। वहाँ से ऑटो आराम से मिल जाते हैं, वहाँ से 30 किलोमीटर है सेंटर जो है, तो 1 घंटा ऑटो वाला ले लेता है। तो हम वहाँ पर लगभग 5:30 बजे मैं वहाँ पहुँच गया था और एंट्री हुई थी 6:30 बजे। 6:30 बजे एंट्री हुई थी। वहाँ पर 2 एडमिट कार्ड और एक आईडी प्रूफ उन्होंने देखा, डॉक्यूमेंट भी चेक नहीं हुए थे, खाली एडमिट कार्ड 2। उसके बाद वहाँ पर कुर्सी पर ही हैं, धरती पर नहीं बैठा रहे हैं, वहाँ पर कुर्सी पर ही हैं। वहाँ से एक जगह फॉर्म भरवाया था, उसमें आपकी रोल नंबर और नाम, कुछ थोड़ा ज़्यादा नहीं, छोटा सा फॉर्म था, वो भरवा कर और एडमिट कार्ड लगवा कर वो नेक्स्ट उस पर बैठा दिया गया। वहाँ पर हमारी बायोमेट्रिक हुई थी। 50 कैंडिडेटों का बैच बनाया जा रहा था, 50 कैंडिडेटों का, जिसमें आपका, जब आपकी 50 कैंडिडेटों की बायोमेट्रिक हो जाती है तो दूसरे बैच वालों को 50 की बायोमेट्रिक फिर दोबारा वो करने लग जाते हैं। और जो पहला वाला बैच था उसकी टाइपिंग के लिए एक बार में 50 कैंडिडेट भेज रहे थे। देखिए, सिस्टम एकदम बढ़िया है, कीबोर्ड भी आपका एकदम बढ़िया है और कीबोर्ड नए हैं जो भी है। वहाँ पर कीबोर्ड, जब आप सिस्टम पे बैठोगे तो वहाँ पर आपको सबसे पहले जो बड़ा पैड है वो 5 या 10 मिनट के लिए आपको प्रैक्टिस के लिए बोलेंगे कि प्रैक्टिस कर लीजिए। आपको खूब बढ़िया तरह से प्रैक्टिस के लिए बोला, समझ गए ना। टाइपिंग आप प्रैक्टिस के लिए अच्छा खासा टाइम दे रहे हैं। उसके बाद एक उनकी सॉफ्टवेयर है सीआरपीएफ रिक्रूटमेंट, उस पर आपको क्लिक करवाएंगे। वहाँ पर आपको रोल नंबर जो सिस्टम है उसके नीचे एक पासवर्ड और एक लॉगिन आईडी होगी, वो आपको टाइप करवाएंगे स्मॉल में। उसके बाद एक लॉगिन, जब लॉगिन करवा कर आपको उसमें रोल नंबर डालना होगा, कैटेगरी एससी जो भी है, और आप किस राज्य से हो और किस बोर्ड से हो। हैदराबाद था हमारा, तो हैदराबाद सेलेक्ट करवाया था। कह देते हैं जब तक हम स्टार्ट नहीं कहें आप स्टार्ट मत करना। और मैटर दे देंगे, मैटर सिंपल ही आ रहा है। जो कंटिन्यू यहाँ पर टाइपिंग कर रहा है 40-45 वर्ड पर मिनट, वो आराम से क्लियर कर देगा। मेरी टाइपिंग यहाँ पर 45 वर्ड पर मिनट आ रही थी, मैं फेल हो गया था। किसके कारण, वो आपको आगे वीडियो में बताऊँगा। तो मैटर आ रहा है बिल्कुल बढ़िया। आपको 350 वर्ड पहले पेज पर, 350 वर्ड से टिक लगा रहता है कि यहाँ तक 350 वर्ड हैं। तो और ज़्यादा होते हैं, किसी पे 400 वर्ड होते हैं, किसी पे 450 वर्ड होते हैं। तो उस पर ये नहीं होता कि 350 वर्ड हैं, ये
3 पेज होते हैं। मैं फेल हो गया किसके कारण, मैटर जो है उन्होंने बोला था कि आपको क्लियर मैटर दिख रहा है, पर वो क्लियर नहीं दिख रहा था मैटर। जो कि मैटर में कई गलती थी, जो ये वाला पॉइंट होता है, ये वाला, और एक होता है ये वाला, तो इसमें मिस्टेक थी, बिल्कुल क्लियर नहीं दिख रहा था। और एक इसमें सी और ई होती है इस प्रकार की, सी होती है, तो ई में जो है थोड़ा बहुत अंतर था, तो आदमी जो है बंदा पहचान नहीं पा रहा था। तो सबसे ज़्यादा मिस्टेक इसके कारण हुई थी, बिल्कुल मैटर क्लियर नहीं था। उसमें से हमारे 50 बैच में से सिर्फ 3 कैंडिडेट क्वालिफाई किए थे। तो देखिए, आपकी टाइपिंग अगर 45 वर्ड पर मिनट आ रही है, अब 45 वर्ड पर मिनट का 5 की एक्यूरेसी लिखा रहोगे, तो आपके 22.5 वर्ड रॉन्ग है। तो अगर आपकी रॉन्ग हो गए 35, मान लेते 30 हो गए, तो वैसे तो आप फेल हो। अगर इसके हिसाब से 450 पर 350 से ऊपर टाइप किए हैं आपने 100 वर्ड, तो 10 वर्ड अगर आपने 100 वर्ड कहे हैं तो 10 आपके वर्ड सही काट लिए जाएंगे और एक रॉन्ग घटा दिया जाएगा। तो इस कारण आपके 100 वर्ड टाइप किए तो हमारे 10 रॉन्ग गलत हो जाएंगे, कट जाएंगे, तो हम 21 हो जाएंगे। हमारी जो रॉन्ग डिटेल है 21 हो जाएगी, तो हम पास हैं। तो ये फंडा है वहाँ का। जो भी है, मेरे वहाँ पर 45 लिख रहे थे रॉन्ग, इसी कारण सी और ई की वजह से गलती हुई थी। और मेरे 425 वर्ड मैंने टाइप किए थे वहाँ पर। जब आप सिस्टम, जब टाइम पूरा हो जाएगा, टाइम भी चलता रहता है, तो आप जब रेजल्ट पे शो करोगे तो आप नीचे करोगे तो वहीं पर शो करे क्वालिफाई, स्क्रीन पे दिखाने लग जाता है प्रिंट डिसक्वालीफाई क्वालिफाई। तो वहाँ पर ही आपका शो होने लगता है रॉन्ग कितने हैं वर्ड, कितने टाइप किए हैं, कितने आप क्वालिफाई हो कि डिसक्वालीफाई, वहाँ पर आपको डिस्प्ले पर दिख जाएगा। कीबोर्ड और ये सब चीज़ की चिंता ना करें, ये एकदम बढ़िया है। उसके बाद जो बंदा फेल हो जाता है उस पर, और जो पास होता है उस पर सिग्नेचर करवा कर वो एक जगह बैठा देते हैं। वहाँ पर मालूम तो पहले ही पड़ जाता है। जो फेल हो जाता है फिर सिग्नेचर करवा के एडमिट कार्ड पर मोल लगवा कर वो घर के लिए भेज देते हैं। जो पास हो जाता है उनका पीएचडी और डीवी और मेडिकल के लिए आगे भेज दिया जाता है। उस दिन ही आपका मेडिकल हो जाएगा, और थोड़ा बहुत मेडिकल रह जाता है तो वो अगले दिन करवा लेते हैं। समझ गए ना। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।